आज हम बनाएंगे एकदम ही हेल्दी नाश्ता, वेजिटेबल पैनकेक। इसके लिए हम 1 कप चॉप करके पालक ले लेंगे, एक हाफ कप हम इसके अंदर कैरेट को ग्रेट करके ले लेंगे और हाफ ही कप हम इसमें कैप्सिकम और ऑनियन चॉप करके ले लेंगे। सारी सब्जियों को हम मिक्स कर लेंगे। टेस्ट के लिए हम जिंजर और चिलीज ले लेंगे चॉप किया हुआ। 1 कप हम इसके अंदर बेसन ऐड करेंगे और 1 टीस्पून हम क्रश करके इसमें अजवाइन ऐड करेंगे और कुछ बेसिक मसाले नमक, मिर्च, हल्दी, अमचूर और सेसमी सीड, इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके अंदर हम 2 टेबलस्पून सूजी डालेंगे और 2 टेबलस्पून ही हम इसके अंदर दही डालेंगे। अब इन सब चीज़ों को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा वेजिटेबल्स है तो इसके अंदर काफ़ी मॉइस्चर है, हम इसे पहले हम ऐसे ही मिलाएंगे। जब थोड़ा सा ये मिक्स हो जाएगा फिर हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी, यानी 2 टेबलस्पून ही हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे और इसका एकदम थिक सा हम बैटर बना लेंगे। बैटर हमें थिक ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। देखिए इसी कंसिस्टेंसी में आपको दिखा देती हूँ। अब इसके अंदर 1/4 टीस्पून से भी कम हम बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और अच्छे से हम सबको मिक्स कर लेंगे। देखिए ये हमारा बैटर रेडी है। अब एक हॉट तवे के ऊपर हम इस पैनकेक को फैला लेंगे चम्मच की हेल्प से और ये थोड़ा सा मोटा ही बनेगा। मैंने छोटे छोटे पैनकेक बनाए हैं, देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। बटर या घी में आप इसको बना सकते हैं। अगर आपको बटर या घी के बिना ही बनाना तो आप नॉनस्टिक तवे पे इसे बनाइएगा। और दोनों साइड से हम इसको अलट पलट के एकदम बढ़िया लाल हम सेक लेंगे। देखिए ये एक साइड से, दोनों साइड से ये कुक हो गया और ये हमारे पैनकेक्स अब रेडी हैं। ऐसे ही मैंने बाकी सब पैनकेक्स भी अपने रेडी कर लिए हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा और मेरी रेसिपी को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए ये मेरा पैनकेक रेडी है। इसी तरह मैंने बाकी भी रेडी किए हैं और मैंने धनिया की चटनी और सॉस के साथ इसे सर्व किया है। आप चाहें तो इसे चाय के साथ ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत बढ़िया लगता है। देखिए मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट और बढ़िया है और यकीन मानिए ये रेसिपी बहुत टेस्टी है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए।